अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मंजर बाटा। तुसी मेरा वेदे पे यूट्यूब चैनल चलता फिरता टीवी। गड्डी दे कोल मौजूद हाँ जिहदा मैं रिव्यू करना चाहना, तुहानू मैं गड्डी विखाना चाहना। ये डंपर है, 10 व्हीलर डंपर है। तो इस दे ड्राइवर भाई भी मेरे कोल खलोते न, खब्बी पासे सज्जी पासे खलोते ने इस गड्डी दे ओनर। इन्हां कोल इस गड्डी दे बारे तफसील नाल पुछदे हैं। तो ये गड्डी आमदी किन्ने दी है, मॉडल केड़ा है, केड़ी गड्डी है, सारी तफसील, कमाईंदी कितना है, इनकम महीने की कितनी होंदी है, सारी तफसील इस वीडियो दे विच उसी। तो जिन्हां भरावां मेरा चैनल सबसक्राइब किया है उन्होंने बहुत मेहरबानी, जिन्हां नहीं सबसक्राइब किया सबसक्राइब कर लियो तो नाल लगे हुए घंटी के बटन भी जरूर दबा देना। अस्सलाम वालेकुम उस्ताद जी। वालेकुम सलाम। उस्ताद जी अपना की नाम है? जी कमाल शाह। कमाल शाह, माशाल्लाह। उस्ताद जी असीं ये वेदे पे आए, 3 गड्डियां माशाल्लाह खलोतियां, 3 हैं 4 गड्डियां खलोतियां। ये तुहाड़ियां अपनियां माशाल्लाह? जी अपनी नहीं। चलो अल्लाह पाक तो नसीब करे, इन्होंने खैर खरीयत नाल अल्लाह पाक चलावे। उस्ताद जी जिहड़ी गड्डी दे कोल असीं मौजूद है मेरे बैक साइड ते गड्डी, ये केड़ी गड्डी है? ये जी है हीनो, 2D हीनो है। अच्छा 2D हीनो है। ये उस्ताद जी किन्ने सिलेंडर गड्डी है? ये 8 सिलेंडर है। 8 सिलेंडर गड्डी है। तो इस दे 10 व्हीलर ये दोवें रेडू चालू हैं या हिको रेडू? दोनों चालू हैं दोनों। अच्छा दोवें चालू हैं, सही है। तो तुसी इत्थे कोई ठेके शेके ते काम करंदे हो या की सिस्टम हुंदा तुहाडा काम? ये साढ़ा इत्थे चक्कर हिसाब। अच्छा यहाँ फी डंपर दे हिसाब है जी। ये ते साढ़े एक डंपर है तकरीबन 2500 दा। अच्छा जी हाँ। यानी सफ़र दे हिसाब भी हुंदा है या कोई नहीं हुंदा? नहीं सफ़र दे हिसाब है, जितनी मतलब दूर जासो ना इतनी मतलब रेट वध हो सी। अच्छा जी हाँ, मतलब ये 10 किलोमीटर हो गया, 2 किलोमीटर के जिस तरह मतलब हिसाब नाल जासो उस हिसाब नाल रेट होएगा। सही जी हाँ। तो उस्ताद जी ये वजन तो काफ़ी बन जाता है जो डंपर लोड होके जाता पे हुंदा, असीं वेदे हैं वजन तो मिट्टी का काफ़ी बन जाता? ये तकरीबन आ जाता वजन 7 सैकड़े माल आंदा है, 7 सैकड़े 6.5 सैकड़े माल आंदा है इस। सही जी। तो ये 8 सिलेंडर है उस्ताद जी? जी 8 सिलेंडर है। तो उस्ताद जी ये तुहाडे कोलों मैं पुछना चाहता भी साडे जिहड़े वेखण वाले ने, मेरे सबसक्राइबर जिहड़े भी हैं सारे वो हैं पे, कोई ड्राइवर है, कोई ट्रांसपोर्टर है, इस तरह। उस्ताद जी ये मॉडल केड़ा है गड्डी तुहाडी? ये मॉडल है 97 मॉडल कोटा? जी नहीं 97 97 मॉडल। नंबर कित्थों दा है गड्डी दा? नंबर कित्थों दा? नंबर लाहौर। सही हो गया। उस्ताद जी ये इस तरह की इस कंडीशन दे विच जिवें ये गड्डी तुहाडी खलोती है, ये कितने एक दी लभ जांदी? ये तकरीबन लग जाती है 70-75 लाख दी माशाल्लाह। यानी इस कंडीशन दी दोस्तों अगर गड्डी तुहाडे विच कोई लेना चाहे तो 70 तो 75 लाख रुपया तुहाडी जेब विच होना जरूरी है। सही है। तो ये कैबन शैबन या अंदरू सारी जैनुअन वधी जैनुअन मुकम्मल जिवें गड्डी आंदी इवें आंदी है या तुसी कोई फ्रेम श्रेम दी देखो तैयार या कुछ करेंगे? जिस टाइम पहले आंदी ये कमानियाँ छोटी होंदी ने, कमानी आप वधवांदे अगे भी तो पीछे भी। अच्छा जी। बाडी जो होंदी है आप बाडी च होंदी है, ठीक है। बाडी आप तकरीबन 2 फुट बाडी च आंदी है, बाडी आप वधवेने। अच्छा बाडी आप वधवेंदे हो, सही है। सारी एसी शेसी चालू है गड्डी दा? एसी बिल्कुल मुकम्मल एसी चालू है दा। सही जी। सर जी तेल का खर्चा कितना है होंदा? लीटर दे विच की हिसाब होंदा तुहानू जेड़ा है? ये तकरीबन लीटर च कर जांदे 2 किलोमीटर सफ़र। अच्छा जी हाँ। 8 सिलेंडर दोस्तों गड्डी है ना, 2D हीनो गड्डी है, 8 सिलेंडर गड्डी है, तो ज़ाहिर है डीजल का खर्चा तो वध होना ही है। तो भाई होरां दी नाल निशान गड्डी भी खलोती है। दोवें केड़ियां गड्डियां सर जी? 3 निशान हैं दूसरियां। अच्छा 3 निशान हैं, ये एक हीनो है भाई। सही है। तो उस्ताद जी मैं तुहाडे कोल पुछना चाहता भाई ये तुहाडी महीने की मैक्सीमम यानी एवरेज अगर कड्डी जाए तो इनकम कितनी हो जाती? ये तकरीबन मुकम्मल साल की कड्डी जाए ना तकरीबन 2 लाख रुपये महीने की बचत है दी। मतलब अगर गड्डियाँ खड़ी रहें तो मतलब कम लगातार करें, छुट्टियाँ कड्डो उस हिसाब नाल तकरीबन 2 लाख रुपये महीने की बचत है दी। यानी मंदा ठड्डा दोस्तों होंदा रहिंदा है, मंदा भी होंदा है, तेज़ी भी होंदी है। वो सारे मैक्सीमम एवरेज बंदा कड्डे तो 2-1 लाख रुपया। 2-1 लाख रुपया जी। सही माशाल्लाह। ठीक है दोस्तों, इन्वेस्टमेंट ही काफ़ी है, 75 लाख रुपया भी माना रखता है, काफ़ी पैसे ने। तो ये बाई होरी आदन भी 2-1 लाख रुपया ना गड्डी महीने का कमा लेंदी है। तो ये हन दोस्तों इन्हां गड्डियां दे ओनर कमाल शाह साहब साडे खब्बी पासे खलोते इस गड्डी दे ड्राइवर हैं। इन्हां नाल थोड़ी जी गपशप लेने तो मोड़ लेना, तुहाडे कोल इजाजत जी वीडियो लम्मी होंदी जांदी। अस्सलाम वालेकुम साद जी। वालेकुम सलाम। साद जी अपना की नाम है? मोहम्मद शाहिद। मोहम्मद शाहिद, थोड़ा जी ऊंचा बोले सर। मोहम्मद शाहिद।
ਤੇ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਕਿਹੜੀ ਯਾਦ ਰਹਿਸ਼ੀ ਹੋ ਤੁਸੀਂ? कोटा दो ਕੋਟ ਦੂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਤੇ ਇਹ ਗੱਡੀ ਤੁਸੀਂ ਚਲਾਉਂਦੇ ਹੋ ਨਿਸ਼ਾਨ ਗੱਡੀ? नहीं टूटी है ਹਾਂ ਸੌਰੀ, ਇਹ ਟੂਡੀ ਗੱਡੀ ਤੁਸੀਂ ਚਲਾਉਂਦੇ जा ਹੋ। ਕਿੰਨਾ ਅਰਸਾ ਹੋ ਗਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੱਡੀ ਚਲਾਉਂਦੇ ਆ? वैसे ही गड्डी चलाते 2-2.5 साल हो गए तो मैं वैसे ड्राइवरी करते मकसद 2014 की गल 2014 ਯਾਨੀ 6-7 ਸਾਲ ਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਤਜਰਬਾ ਹੈ ਗੱਡੀ ਚਲਾਉਂਦੇ? जी जी ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਤੇ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹਸਾਂ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਤਨਖਾਹ ਦਾ ਕੀ ਹਿਸਾਬ ਹੁੰਦਾ? तनख्वाह 22,000 तनख्वाह 524,000 तनख्वाह देने साहब ਤੇ ਰੋਟੀ ਖਰਚਾ? वो माल कहता ਯਾਨੀ 24,000 ਤਨਖਾਹ ਤੇ ਰੋਟੀ ਖਰਚਾ ਮਾਲਕਾਂ ਦਾ। ਸਹੀ ਹੋ ਗਿਆ। ਛੁੱਟੀ ਛੁੱਟੀ ਲੱਭ ਜਾਂਦੀ ਮਹੀਨੇ? जी महीने बाद 4 छुट्टियां हो जाए ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ 4 ਛੁੱਟੀ। जी ਨਾ ਆਪਣਾ ਕੀ ਦੱਸਿਆ? मम्मा शायद ਮੁਹੰਮਦ ਸ਼ਾਹਿਦ ਸਾਹਿਬ। ਦੋਸਤੋ ਇਹ ਹਨ ਇਸ ਗੱਡੀ ਦੇ ਡਰਾਈਵਰ ਮੁਹੰਮਦ ਸ਼ਾਹਿਦ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਗੱਪਸ਼ਪ ਲਾਈ। ਤੇ ਦੋਸਤੋ ਹਾਂ ਉਸਾ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਆਖਰੀ ਗੱਲ ਪੁੱਛਣੀ ਹੈ ਵੀ ਅਗਰ ਕੋਈ ਨਵਾਂ ਬੰਦਾ ਇਹ ਗੱਡੀ ਲਵੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਮਸ਼ਵਰਾ ਦੱਸੋ? ਯਾਨੀ ਕੋਈ ਨਵਾਂ ਬੰਦਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵੀ ਮੈਂ ਗੱਡੀ ਲੈ ਲਵਾਂ ਤੇ ਰੋਜ਼ੀ ਰੋਟੀ ਦਾ ਮੇਰਾ ਜ਼ਰੀਆ ਬਣੇ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਮਸ਼ਵਰਾ ਦੱਸੋ? ਲੈ ਲਵੇ ਜਾਂ ਨਾ ਲਵੇ? ला ले मजदूरी है क्यों नहीं सही है ਯਾਨੀ ਰੋਜ਼ੀ ਰੋਟੀ ਲੱਭਦੀ ਹੈ। जी जी ਤੇ ਇਸ ਦੇ ਚਲਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਕੀ ਤਰੀਕਾਕਾਰ ਹੈ? ਯਾਨੀ ਮਸ਼ੀਨ ਆਪਣੀ ਲੈਣੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਕਿਰਾਏ ਤੇ ਵੀ ਕਿਦੋਂ ਮਸ਼ੀਨ ਲੱਭ ਜਾਂਦੀ ਹੈ? ਕੀ ਸਿਸਟਮ ਹੈ? किराए ते लभ नहीं अपनी मशीन लाओ तो अपनी फिर बेहतर की गल है जिवें दिल करे। ਨਹੀਂ ਮਿਸਾਲ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਮੈਂ ਗੱਡੀ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ, ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਚਲਾਵਾਂ ਤਾਂ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਮਸ਼ੀਨ ਵਾਲਾ ਭਰ ਕੇ ਦੇਸੀ? जे भर के ਮਸ਼ੀਨ ਵਾਲੇ ਦਾ ਕੀ ਹਿਸਾਬ ਹੁੰਦਾ? लोडे को 500 रुपये। ਅੱਛਾ 500 ਰੁਪਏ ਇੱਕ ਡੰਪਰ ਦਾ ਮਸ਼ੀਨ ਵਾਲੇ ਦੀ ਲੋਡਿੰਗ ਹੁੰਦੀ? ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਹਾਂ ਤੇ ਬਾਕੀ ਠੇਕੇ ਦਾ ਕੰਮ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਦੋਸਤੋ। ਤੇ ਦੋਸਤੋ ਇਹ ਹਾਂ ਇਸ ਗੱਡੀ ਦਾ ਰਿਵਿਊ ਤੇ ਇਹਦੇ ਓਨਰ ਨਾਲ ਹੀ ਅਸੀਂ ਗੱਪਸ਼ਪ ਲਾਈ। ਭਾਈ ਹੋਰੀ ਡਰਾਈਵਰ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਸਾਡੀ ਗੱਪਸ਼ਪ ਲੱਗੀ। ਤੇ ਦੋਸਤੋ ਅਗਰ ਇਹ ਮੇਰੀ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਵੀਡੀਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੰਗੀ ਲੱਗੇ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਚੈਨਲ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਨਾ ਹੈ ਔਰ ਨਾਲ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਘੰਟੀ ਦੇ ਬਟਨ ਨੂੰ ਦਬਾਉਣਾ ਤਾਂ ਕਿ ਮੇਰੀ ਹਰ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਵੀਡੀਓ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਦੀ ਰਹੇ। ਦੋਸਤੋ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਕਿਸੇ ਅਗਲੀ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼। ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ।